हेलो एवरीवन। तो बच्चों आज हम एक प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन करने वाले हैं जो कि क्लास 10th के बच्चों के लिए साइंस को प्रैक्टिकल समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब हम क्या होता है कि हाइड्रोजन गैस को चेक करने के लिए एक पॉप साउंड टेस्ट होता है, जिसके लिए हम हाइड्रोजन गैस को बनाना सीखेंगे। हाइड्रोजन गैस कैसे कैसे बनाते हैं, जिसके लिए हम रिएक्शन कराएंगे आपकी। इसमें देखो हमने क्या ले रखा है, और जो हम हाइड्रोजन गैस बनाएंगे वो एक एक्सोथर्मिक है। एक्सोथर्मिक जैसे ही हम इसमें क्या डालते हैं, कास्टिक सोडा, तो इसमें से हीट निकलना रिलीज हो जाएगी और आप देख भी सकते हो धीरे धीरे रिलीज हो जाएगी आपकी हीट निकलना। तो ये हमने इसमें क्या डाल दिया है, कास्टिक सोडा, इस तरीके से। तो इसमें से अब धीरे धीरे क्या हो जाएगा, हीट निकलना रिलीज हो जाएगा, और जिसको हम एक बैलून में स्टोर करेंगे। आपको ये दिख रहा भी होगा आई होप। तो चलिए बैलून को फुलाकर दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये एक्सोथर्मिक है, इसमें से हीट निकल रही है और बैलून धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो जब ये कंप्लीट हो जाए